कुछ देर तक फाटक नहीं खुलता है तो ये आदमी उसे काटने तक लगता है, लेकिन इसको खोलने का रास्ता भी था। यह चोर तो लगता है कि पहले सर्कस में काम करता होगा। इतना ज्यादा बारिश से बचने के लिए लड़की की हरकत देखकर आप क्या कहना चाहोगे? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार, पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं। इतने बड़े से व्हाइट कलर के पंछी को देखकर सभी ट्रक वाले अपने रास्ता मोड़ लेते हैं, लेकिन ये जब रोड पर चलता है तो भारी ट्रैफिक जाम हो जाता है। गौर से देखकर बताओ भाई साहब, यहाँ पर शीशे वाला दरवाजा आखिर टूटा तो टूटा कैसे? कुछ नया देखा तो चैनल को सब्सक्राइब करना।